जोहार जोहार है श्री समले संबलपुर वासिनी। जोहार जोहार है श्री समले कमल फूल आसिनी। मारणी तारणी रक्षणी भक्षणी आप सदैव सहिष्णु हो। सरस्वती लक्ष्मी दुर्गा काली बगला मुखी आप ही हो। आप कलासी मौली मंगला नरघटा और माहेश्वरी। विराजी हो संबलपुर करती रक्षा धनुर्धरी। जो जिस भाव से मानते आपको देवी उस रूप में होती सहाय। सर्वशक्तिमान जगत उद्धारक है देवी दुनिया भर में आप खिलाए। आदि भगवती अन्नपूर्णा 56 करोड़ की माँ। जगदम्बा में आपका सिर ऊंचा लप लपाती लंबी जिह्वा। सुशोभित मस्तक मुकुट हाथों में त्रिशूल खंड। गर्व खंडिनी पताका धरणी है माँ समलेई प्रचंड। शक्ति नहीं लेखन की मुझ में करने को महिमा बखान। जल्दी जल्दी सुना देता हूँ पद में आप ही हो वाग देवी सर्वानंद। कवि गंगाधर ने किया था दर्शन तुम्हारा रूप ज्योतिर्मान। कवि हलधर सुन रहे हो एकाग्र मन। आपकी फुसफुसाहट अपने कान। हुमा साम्राज्य के राजा बलराम बरगढ़ उसकी राजधानी। झलकता जिसका साफ प्रतिबिंब दर्पण समझीरा नदी के पानी। लालन पालन मिलन मिश्रण यह राम राज शासन। मानो राजा ने जीत लिया हो सारी प्रजा का मन। प्रजा के सुख में सुखी, प्रजा के दुख में दुखी। प्रजा के मनोभाव पढ़े हो कहीं छुप छुप कर। जल कमी वाले गांवों में खुदवाए जल स्रोत। जमीहरा प्रजा को दिए मुफ्त खेत। तलवार कटार युद्ध विद्या सभी में वो धुरंधर। घर से बाहर निकलते समय राजा के कंधों पर सदा तना रहता धनुषण। जाता वो जंगल में करने शिकार अकेले ही हर बार। बच नहीं पाता कोई भी जानवर भले ही वो हो कितना खूंखार। 12 पहाड़ के सुनसान इलाके में धुंधली 12 गुफाएं थी जहां। शिकारी राजा अक्सर जाता था अपने शिकार पर वहां। फहरा रहे थे हुमा साम्राज्य की पताका राजा बलराम देव। प्रजा के सुख शांति के लिए एक पल नहीं बैठे ठेप। आचरण विचार भाग्य धन सभी में 4 गुना संपन्न। उसका राज्य सोन चिड़िया कोई भी नहीं था विपन्न। एक छोटा सा गांव चारों ओर पहाड़ जंगल नाम था चाउरपुर। राजा ने देखा नहीं था मगर सुना था जरूर था अति दूर। गांव के मुहाने छप्पर कुटीर छालू सम्रा का घर। माता पिता उसके गए गुजर 10 वर्ष थी जब उसकी उम्र। जमींदार के घर में चराता था वो छेली। उसी जाति की थी एक लड़की रंगी। उस गांव में युवती अकेली। दोनों थे धांगड़ा धांगड़ी एक दूसरे के मन पसंद।
सूर्यास्त के बाद किसी कोने में मिलते थे स्वच्छंद। एक दिन फैसला किया उन्होंने रहने को साथ कर घर बंदी। भोर होने से पहले तड़के तड़के छालू के घर आ पहुंची लड़की। कोई निकाल रहा मीन में, कोई मार रहा व्यंग बाण। घाट की कन्या बाट कवर, हमारा भला क्या लेन दे। दोनों अनदेखा अनसुना कर दे रहे अपने कथन। उन्हें हंसने दो लेकिन हमारा घर बसने दो। जब हुआ हो दो हृदय का मिलन, मल्ली फूलों की खुशबू फैलने दो। स्वर्गिक आनंद मनुष्य जीवन जब मिलता हो पति पत्नी का मन। अगर कला है तो क्या कहना, भले ही हो उनके घर कुबेर धन। रंगी और छालू दोनों के मन बंधे थे ऐसे बंधन। पल भर ना बिछुड़े कभी, दोनों ने किया एक दूसरे का समर्थन। बकरी चराना छोड़ शुरू किया व्यापार केंदु। हड़ और आंवले का 4 साल के पत्ते, टहनियां और दातुन बन गई उनकी जीविका का आधार। दूर दूर गांवों में जाकर लाते चावल धान। जितना मिलता खा पी कर काट रहे थे सुख से दिन मान। केंदू की तलाश में एक दिन चले गए वे घने जंगल झाड़। रंगी के सिर पर एक बड़ा बर्तन, छालू के कंधों पर एक जोड़ी भार। पेड़ पर चढ़ कर छालू ने झकझोरा, केंदू फल गिरे भरपूर। इकट्ठा करने लगी खुशी से रंगी, गुनगुनाते गीतों के सुर। सुख दुख दोनों जुड़वा भाई आते बारी बारी। हंसता चेहरा पिचक जाता है और पिचके पर चमक भारी। ऊपर नीचे जैसे शगड़ डंडा जीवन, वैसे सांप सीढ़ी की क्रीड़ा। पग पग पर विपत्ति, भाग्य न्योता नहीं और लफड़ा। भूल से डाली छोड़ झुक गया छालू, नीचे गिरा झंड झंड। जैसे ही वो गिरा भूमि पर, वैसे टूटा उसका मेरुदंड। जल्दी से रंगी भगी नदी मुहाने, भिगाने अपने आंचल की कहानी। दौड़ आई पति के पास, मुंह पर निचोड़ा पानी। केंदू टोकरी रंगी ने दी, वहीं छोड़ झट उठाया उसे तरवर। 12 जगहों पर उठते बैठते वो आई अपने घर। उस दिन से रंगी को करनी पड़ी भरतार सेवा, हर पल हर क्षण। एक निष्ठ भाव से समर्पित होकर लगी रहती वो निश दिन। खिलाना पिलाना नहलाना मलना, मल मूत्र धोना, दवाई देना या पिलाना हो जल मासम, वो करती सारे जतन। मानो वो हो उसका बाल गोपाल, घर घर गुहाल गोबर की सफाई का करती काम, जहाँ से जो पा जाती। सबसे पहले अपने पति को खिलाती, फिर बचा हुआ वो खुद खाती। एक दिन छालू ने कहा रंगी सुन मेरी एक बात। दूसरे आदमी का हाथ पकड़ बसा अपना नया निकेत। तुम्हारी अभिधांगड़ी वयस मत बर्बाद करो अकरण। कितना
और कशन। मैं अक्षम टूट गया, मेरुदंड पड़ा हूँ यहाँ अधमर। पता है मुझे प्रतीक्षा में यमदूत खड़ा मेरे खातिर। चालू के शब्द सुनकर रंगी के आंखों में गंगा जमुना हाफते बोली, प्रभु मत बोलो ऐसा, करो करुणा। तुम हो रंगी के हरता करता, उसके साक्षात भगवान। तुम्हारे पांव तले मेरी जगह इंद्रपुरी समान। साथ साथ जाऊंगी अगर तुम्हें ले जाते हैं यमदूत जहां। पास रह कर पाऊंगी तुम्हारे चरणों की सेवा वहां। 3 दिनों से मूसलाधार पानी रुकने का नाम नहीं। भूखे रहे वे 2 प्राणी, खाने का नामो निशान नहीं। कुछ सोचने के बाद रंगी की खुली बुद्धि। पहली भेंट में चालू ने दी थी 3 माशे चांदी की मुद्दी। लसर पसर कर बतर वो भागी पास के गांव। लाई 1 किलो कुटे चावल मोती का लगा कर दाव। जल्दबाजी में वो रही थी भाग लिए बिना गांठ बंधा आंचल। ऊंट के मुंह में चीरे जितने बचे हुए थे चावल। रास्ते में नदी नाले टिब्बे टिले, चोरा बालू पर गया उसका पैर फिसल। वो गई नीचे गिर बिखरा चारों ओर चावल। रंगी के सुखी संसार में हर जगह अंधकार ही अंधकार। वो अपने पति को क्या खिलाएगी जो कर रहा था उसका इंतजार। जोर जोर से लगी चिल्लाने, अपनी छाती पीट तड़ातड़। बेशर्म मैं मेरे इन हाथ पांवों क्या फायदा। जब बांध नहीं सकी गांठ घर जाकर कैसे उनका मुंह देख पाऊंगी। मैं वापस घर नहीं जाऊंगी, यहीं मर जाऊंगी। मूर्छित हो गिरी वो वहां, सांप बागों से बेखबर। भूख ने घोंपी सूली उसके उदर। जिसकी ना थी उसे तनिक खबर। अचेत होते देखा उसने गहरे पानी से बाहर आती सुंदर नार। हंसती हंसती आई उसके पास, खड़ी हो गई चोरा बालू के उस पार। बोलने लगी रंगी, उठो बेटी मन में चिंता मत कर। ऐसा उपाय बताऊंगी तुझे जिससे दरिद्रता हो जाएगी दूर। जीवन भर जितना भी खर्च ले, कभी न होगा कम धन। तुम्हारा पति प्रेम देख कर मैं हुई अति प्रसन्न। नदी के किनारे जाते जाते लगभग 5 कोस दूर। दे रही मैं अपनी ताकत तुझे, भूख प्यास रहेगी दूर। देखोगी एक रेतीला कूद चारों तरफ पहाड़ियों से घिरा। कूद पर कुंडली मारे एक संखी चोल सांप का पहरा। तुम्हें देखते ही वो सांप कर जाएगा पलायन। उस जगह की करना खुदाई, धर कर मेरा ध्यान। मुट्ठी मुट्ठी भर 7 मुट्ठी शुद्ध को ही नूर हीरा। जौहरी को उन्हें बेच न जाओ, अब मन रख धीरा। तुम्हारा पति ठीक हो जाएगा, मैं करूंगी उनकी सहायता। सीधे मुंह चलती जाना, मैं बनूंगी तुम्हारी भाग्य विधाता।
भोर भोर जब रंगी को आया होश उठ कर देखने लगी चकित, वो स्थान जहाँ देवी थी खड़ी, पैरों के निशान वहाँ थे अंकित। एक ही सांस में वो दौड़ी देवी की आज्ञा अनुसार, सपने में उसने जिसे देखा नाम नहीं उसे पता, मगर मन में सुमिरन किया है देवी तुम्हारा नाम नहीं मुझे विदित। सागोत्र की कुल देवी पूजा करती हूँ माँ सारे अर्पित। 5 कोस दूर कर पार वो पहुंची सही स्थान, नहीं मिला पथ कूद का, चारों तरफ पहाड़ियां विद्यमान। मन ही मन कहा माँ सारे है देवी माँ सोनेरा, तुम्हारे सिवा इस गरीब रंगी का कौन सहारा। टेढ़ा मेढ़ा संकीर्ण मार्ग पहाड़ी के पास उसने देखा, चूहे की तरह पार करते कोनों और दरों से गुजरती रेखा। सांपों की फुफकार बाघिन की दहाड़ सभी बनाना चाह रहे थे उसे अपना भोजन, वो दौड़ रही थी प्रचंड बिना परवाह किए अपना जीवन। जाते जाते अगले घुमाव मिला उसे वो बालू कूद, धसकती तो दफन हो जाती, पहले से ही हो जाती मरमूद। डरते कांपते वो चढ़ी शिखर, संभल संभल रख पात, शिखर पर जाकर देखा उसने मन ही मन किने प्रमाद। कितना बड़ा शंखचूड़ सांप सो रहा कुंडली मार, रंग बिरंगा कबरा कसरा इसकी विशेषताएं अपरंपार। फूल गई देह पेड़ के तने की तरह, देख रही हो जैसे यम का सपना। भूखे शेर के मुंह में मानो उसने डाल दिया हो सिर अपना, फन उठा कर देखा सांप ने डब डब रंगी को अपनी आंखों से मधुर। उसके भीतर जो डर था एक पल में हो गया चकनाचूर। हिम्मत जुटा कर खोदा रंगी ने सांप का शयन स्थान, उसे मिले हीरे साथ, दिख रहे थे महादय दीप्यमान। तप्त अंगारे दिखते जैसे वैसे झलकती हीरे की धार, खुशी से चिल्लाई रंगी सारन मां सारी तुम्हारी जय जयकार। पल्लू की गांठ में बांधाई वो घर अस्त व्यस्त, माँ की कृपा से छालू बैठा था होकर तंदुरुस्त। देवी का दान कोहिनूर हीरे शुद्ध, उस दिन से वो स्थान कहलाया हीरा कूद। धीरे धीरे खबर फैल गई भारत के हर प्रांत, हुमा राज्य बना हीरा खंड और हीरा कूद हुआ विख्यात। घर घर कानाफूसी करने लगे जन जन, कहाँ से लाई रंगी सारन इतनी दौलत इतना धन। क्या अपना शरीर बेच कर या चोरी कर, तरह तरह के सामान उसके घर में भरपूर। क्या पाया उसने गड़ा खजाना या कोई वो गुप्त धन, घर बैठे सुख से राज भोग आनंद ले रही मन ही मन। पारस पत्थर मिला क्या उसे जो लोगों कर देता स्वर्ण, अगर लोहा हो गया सोना तो फिर क्या उसके अभाव नाटन। बिना किसी प्रार्थना अनुष्ठान क्या महालक्ष्मी उससे हुई प्रसन्न, उसके घर के कोने कोने में भर गए कई कीमती सामान। टूटी रीढ़ लिए पड़ा था छालू, फूटी पाई नहीं थी कि खरीदे औषध फिर सब अपने आप, कैसे वो हो गया पूर्ण स्वस्थ। तुरंत चाउरपुर का पूरा गांव
सभी हो गए एक साथ, पहाड़ हो गए अपनी आयत। बरगढ़ भेज कर खुफिया राजा बलराम से कराई शिकायत। चाउरपुर की रंगी सरन और उसका पति छालो सार, नहीं था उनके पास कुछ भी, करते थे साफ केवल गुहाल गोबर। कहाँ से आया चोरी या धोखाधड़ी से भरपूर उसके घर धन। भूख मरी थी उनके घर, फिर वे कैसे हो गए महाजन। प्रजा पलक राजा बलराम ने हुक्म दिया तुरंत ही, बंदी बनाओ रंगी सरन को, पूछते हैं उसकी वृत्ति। राजा का हुक्म मन दौड़े मंत्री कोतवाल पलटन। चाउरपुर से लाए रंगी को, बांध बेड़ी बंधन। उस समय हो रहा था सूर्यास्त, छाने लगा था अंधकार। जब रंगी हुई हाजिर, विसर्जित हो रहा था दरबार। राजा ने कहा अब इसे डाल दो जेल भीतर, कल सुबह बताएगी सारा माजरा राज दरबार। रंगी को जेल में बंद कर कोतवाल ने लगा दिया ताला। रंगी ने सुमिरन किया माँ सारई, धन दिया ऐसा हो मेरा भला। रानी के अंतपुर में राजा सोया, पास में रानी महादेवी। राजा को एक सपने में दर्शन दिए, देवी माँ सोन रे। कहाँ राजा से क्यों बांध रखा है तुमने, मेरे भक्त को तुम्हारी जेले। तुम्हारे लिए ये अच्छा नहीं होगा, बाद में पाओगे बुरा फल। मैंने रंगी को धन दिया है, उसने नहीं की चोरी जारी। जिन लोगों ने तुम्हें गुप्त सूचना दी, वे है ईर्ष्यालु अहंकारी। मेरे न्याय से बढ़कर तुम्हारा न्याय नहीं हो सकता कारगर। पहले से ही सचेत करती हूँ, मत बनना ज्यादा होशियार। यदि मेरी बात नहीं मानी तो होगा तेरा सत्यानाश। ससम्मान लौटा रंगी को अपने पति के पास। चौंक उठा राजा बलराम, धड़क रही थी छाती। तुरंत जेल की ओर किया प्रस्थान उसने अर्धराती। उसने देखा जेल खुला था, रंगी एक दीवार के सहारे झुकी पड़ी। टुकड़े टुकड़े हो नीचे पड़े थे उसकी जंजीर हथकड़ी। रंगी के पैर पकड़ बोले राजा, हे माँ मुझे नहीं था ज्ञान, मेरी भूल माफ कर दो, मैंने तुम्हें किया हीन मान। रंगी को पूरे सम्मान के साथ बिठाया घोड़ा गाड़ी। दास दासियों के साथ विदा किया, चाउरनपुर जैसे हो शहजादी। दाल में कुछ काला है, भटका राजा का मन। रंगी सारन कहीं जादूगरनी तो नहीं,
जो घटना घटी कल क्या वो ना हो त्रिपटना का काला जादू कहीं। मेरे सपने में कौन देवी आकर कह गई मेरे कान। देवी दुर्लभ है फिर भी कहीं तो होगा उसका स्थान। रंगी संवरन ने प्रसन्न किया है और उन्हें रखा अपने वश। इसलिए उसके पीछे खड़ी होकर मदद कर रही देवी अवश्य। इस बात से राजा परेशान हो रहा चिंताकुल। सच या भ्रम जानने के लिए था अति व्याकुल। हथियारों के साथ निकला बाहर एक दिन बलराम राजा, लेकर 10 दिनों का भोजन और प्रवास का गाजा बाजा। पक्षी राज जैसे लेश बंद घोड़े की पीठ पर दिया सब कुछ लाद। बाघ जैसे उनके कुत्तों की जोड़ी समवेत गति से करती नाद। न कोई शाही पोशाक ना कोई भी भरतार, सरपट भागा घोड़े को लेकर अकेले बरगढ़ से बाहर। रास्ते में मिले गहरे गवर घने जंगलों की बाट। भटक गया वो रास्ता हो गया भ्रमित उठाट। सरगी सलिहा धरा धमेन बिजहालन मुएद पेड़। गूंथी लताएं डालियां और बांस पुटों की भीड़। सूर्य किरण छू नहीं पाती घने झुरमुटों की गहल। पल्लवित पेड़ों पर लदे भरपूर फल और फूल। सुअर मृग नील गाय धूमसा भर चीतल। पलक झपकते ही भागते उनके दल। पखेरु सरगना घुमटिलुआ मैना तीतर पंका। इस डाली से उस डाली कभी फूद का कभी चहका। चिल घंटों बाग अंपरा की रकिची बुरोल के कांटे पर्याप। दुर्गम पथ पर घोड़े का साहस हो गया समाप्त। खींचतान से चलता घोड़ा छोटी संकीर्ण सुरंग। रकाब अगर छूटी तो राजा नीचे ऊपर तुरंग। जीव लप लपाते जा रहा था घोड़े के पीछे कुत्तों का दल। इस तरह गए बहुत दूर भीतर जंगल। चित्रोत्पला के तट पर घोड़ा दिया अटकाए। दूसरी तरफ जाने का नहीं था कोई उपाय। घोड़े से नीचे उतरा राजा भूखा लसर पसर। डेरा डाला तंबू गाड़ कर देख कर इधर उधर। खूंटे से घोड़े को दिया बांध नजदीक किसी बहरा पेड़। शोआने युगल लगे भमकने तंबू की लेकर आड़। उन्हें सुनकर पास के गांव में भूखा दूसरा कुकुर झुंड। राजा ने लगाया अनुमान होगा पास में चाऊरपुर का मुंड। शाम की हुर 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 बहती शीतल पवन। हवा झोंकों से आती जंगली फूलों की महकन। चित्रोत्पला नदी की लहरें लौटती नाचती नाचती। बीच बीच में लंबी घास हवा से सिर उठाती। टिलटिला पक्षियों की किलकलाहट कंपा देती जंगल झाड़। सूरज डूबा भी अभी नहीं हुआ अंधकार। लहरें गिनने लगा बलराम नदी के इस किनार। दाई तरफ एक बाई तरफ दूसरा कुकुर। उसी समय एक खरगोश आया कहीं से फुदकते फुदकते। दोनों पैर उठा कर लगा चिढ़ाने राजा को नाचते नाचते। जैसे बाघ के आगे नाच रही हो हिरन। बिल्ली के आगे मूसा या बगुला भगा
से दौड़ा आगे दांत भींचे श्वान युगल। जैसे फाड़ा उन्होंने खरगोश को उसी पल। मुंह फुला कर खरगोश झपटा पीछे भागे कुत्ते डर। कम कम पाते जीवन बचाते छिप गए तंबू भीतर। चकित हो गया देख बलराम ऐसा क्या है मंत्र। चूहे को देख कर दो बिल्लियां भागी हो छिन्न छत्तर। ऐसी अनदेखी घटना अनसुनी बात शास्त्रों में भी नहीं लिखी हुई। कितनी अद्भुत घटना आज आँखों के आगे दी दिखाई। कुत्तों की जोड़ी दे रही थी दिखाई। मानो खूंखार लकड़ बग्घा जिसे देखकर बाघ भालू चीता जीवन के डर से जाते भाग। बस एक छोटे से खरगोश को देख डर कर गए छिप। बिल्कुल चुपचाप वे तंबू के भीतर रहे कांप। संदेह जाल में फंसता जा रहा था, राजा नहीं मिल रहा था उसे थलकुल। घटना कुछ ऐसी ही रही थी, लग जैसे हो किसी जादूगर की चाल। अमावस्या की रात धीरे धीरे छा गया अंधकार। उदय हुए आकाश में टिमटिमाते तारे हजारों हजार। झिंगुर झिंकारी कर रही पहरे कान। जंगली जानवरों की गर्जन। चुड़ैल पिशाच भूत बतिया रहे अपनी अपनी जुबान। तंबू भीतर गया राजन सो गया हो तन। मन में करने लगा मंथन खरगोश द्वारा कुत्तों का अपमान। पता नहीं कब निद्रा देवी ने लिया उसे अपनी कोल। आंखें बंद कर खर्राटे लेते सो गया राजा भोल। सपने में उसने देखा नदी में हो रही हुलहुली। चकित हो अपनी निगाहें डाली चहुंदिशा धुली धुली। गहरे पानी में एक चट्टान पर चल रही थी दिया बत्ती। कमल आसन पर विराजमान पूर्व चांद जैसी अलौकिक प्रदीप्ति। ये दिया है या कोई और दिख रहा मानो तारा। तारा फूल लगा कर आई कोई क्या स्वर्ग की अप्सरा। चित्रोत्पला की जल देवी क्या परख रही मेरा मन। सिर पर धर दीपक क्या देने आई दर्शन। क्या कृष्ण पत्नी सत्यभामा जिनकी मुकुटमणि चमकती झक झक। सविता से ज्यादा चमकीली जिसका अनोखा नाम है सुमंतक। स्वच्छ पानी में स्नान करने क्या आई देवी उषा। भोर तारे का पहन गहना अपने माथा मणि की वेशभूषा। वो कोई भी हो मुझे पूछने दो पा जाऊंगा पहचान। अगर देवी है तो कुल देवी रूप में दूंगा पूजा सम्मान। नदी तट पर उतर बलराम अति साहस और अति विश्वास। मोड़ पर मोड़ किए पार नुकीले पत्थरों पर ले दीर्घ श्वास। थर थराई में से ना घास बह गया जमुत लताओं का गुठावा। आदमकद जंगल झाड़ घने झुरमुटों में फैलाते पावा। कोई रास्ता नहीं मिल रहा था उसे तेजी से आगे बढ़ा हो निर्भया। उस किनारे पहुंच वो हड़बड़ाया देख केवल पानी की माया। अथाह जल ताल ताल पानी दिखते मगरमच्छों के मुंड। और पानी में खेल रहे थे जल सर्पों के झुंड। भीम जैसे बहादुर राजा ने खतरे की एक नहीं मानी। कमर कस जान जोखिम में डालते जिसे कूद गया पानी। तैरते तैरते पहुंचा देवी के सम्मुख। गर्दन तक पानी में हो खड़ा पूछा
विष्णु के घर वाली लक्ष्मी हो या शिव की पार्वती, बैकुंठपुर से आई हो वीणावादिनी सरस्वती। नागिन योगिन या अप्सरा गंधर्व या किन्नरी, कहो मुझे क्यों बैठी हो अकेली हे माहेश्वरी। सेवा या भक्ति नहीं की कभी, फिर भी मुझसे तुम हो प्रसन्न। किस पुण्य फल से आँखों को हो रहे तुम्हारे दर्शन। मैं आपको पहचानने में हूँ असमर्थ, बता दो मुझे अपनी पहचान। इष्ट भाव से आजीवन करता रहूंगा हे माँ सेवा निश दिन। कर बोली देवी, सुनो हे बाबू बलराम, तुम्हारी भक्ति से प्रसन्न हूँ, बताती हूँ अपना नाम। सर्वशक्तिमान देवी शिव अर्धांगिनी में, स्पष्ट बताती हूँ आई कैसे मैं कौशल में। कैलाशपुर में एक बार उचटा मन हमारा, नंदी से किया एक दिन स्वर्गपुर का दौरा। खुशी से वहाँ के देवताओं ने किया हमारा स्वागत भव्य। इंद्र सिंहासन पर बिठाकर अर्पिता पूजा विधि हव्य। इंद्र शची ने की हमारी पाद पूजा, मान सम्मान मिनती विनती बोले हे महादेव और महादेवी पार्वती। देवताओं पर दया दृष्टि रखेंगे हे उमा महेश्वर प्रभु, तुम्हारी कृपा बिना नहीं होगी स्वर्ग में शांति है विभु। बहुत धूमधाम से मना आनंदोत्सव स्वर्ग की धरा, संगीत पठर की त्रिभंगी 8-8 अप्सरा। सोने की थाली में शची लाई 7 पारिजात के फूल, बड़ी चाव से रानी ने खोसा उन्हें मेरे बाल। स्वर्ग से हम दोनों लौट रहे थे जब भगवान ने चुपचाप खेला खेल, पता नहीं कब अपने सिर की खुली जटाओं से तोड़ा एक लांग 8 टुकड़े कर आकाश से फेंका नीचे भूभाग। अष्टखंड जटा जहाँ जहाँ गिरी उस जगह प्रकाशी, अष्ट शंभुलिंग बना देव काशी। नीलजी सारंडा हो मगासी मांब भोन मानेश्वर देव गाँव सूरना 8 जगहों पर पूजा पाते शिव शंकर। मुझे पता चली जब उनकी चालाकी चालबाज भोलेनाथ, मैंने अपनी बेणी से निकाले फूल शच के 7 पारिजात। जब शिव नहीं देख रहे थे मैंने फेंका गगन से तक्षण, 7 जगह गिर कर बने 7 बहनों का स्थापन। 7 बहनों में से मैं हूँ समलेई बड़ी बहन, ये पवित्र गहरे पानी वाला स्थान है मेरा निवास अयन। पाटमेश्वरी मानिकेश्वरी सुरेश्वरी मेटकानी, चंद्रहासिनी घंटेश्वरी 7 बहनों की बहनी। नदी के उस तट ले जाकर मुझे सिमली पेड़ के तलल, शुद्ध हृदय से स्थापित करो कर पूजा विधि निर्मल। संगरा जाति के अविवाहित पुरुष होंगे मेरे सेवक, संगरई छोड़ समलई नाम से चावल भोग चढ़ाएंगे पूजक। तुमसे प्रसन्न हूँ बलराम, जंगल काट बसा एक ग्राम, उस गाँव का दोगे बाबू मुझसे मिलता जुलता नाम। मैं समलेई हूँ श्री समले श्री समली,
ये कह हो गई अंतर्धान दयामयी माँ समले। अचानक राजा बलराम की टूटी नींद उठकर बैठ गया। निचली चोटी देवी की छवि आंखों के आगे आ रही थी कोटि कोटि। उसने देखा सुबह का तारा खो रहा था धुंधल का भीतर। धीरे धीरे मिट रहा था तिमिर, रोशन हो रहे थे जंगल झाड़। जय दयामयी जय महामयी श्री समलेई। सिमल तले विराजमान देवी चमकती लाल रंगई। 3 दिन बीत पड़ा हुआ चरणों में राजा बलराम। किस प्रकार करूं पूजा माँ तेरे नाम। नियम नीति अनुसार करता पूजा आराधना सेवा। नहीं तो कहीं हो सकती है भूल चूक टेवा। भादो तृतीया उजियारा पक्ष पूर्व नक्षत्र। ठीक आधी रात बरसेंगे मेघ कूल छत्तर। हुक्म देकर बोली माँ समलेई, सुनो राजा बलराम। पहले चढ़ाना नया धान मुझे, साथ में दूसरा पूजा का। राजा बलराम बोला माँ हो गई महा मुश्किल। भादो मास में धान तो क्या फूटता नहीं एक फूल। कैसे दूंगा माँ तुझे नया चारा नया धान। आदेश तुम्हारा चुनौती जैसा मेरा अनुमान। देवी बोली राजा बलराम उतर के जाओ किसी प्रांत। परती खेत में मिलेगा पका धान, ले जाओ साथ एक दरांत। समझो बता रही हूँ किस प्रकार मनाओगे त्योहार। नियमों से चलना ही मानव जीवन का सार। नियम और नीति बाढ़ है ईश्वर शक्ति की सीढ़ी। असुर प्रकृति घुस नहीं सकती, बच जाती नई पीढ़ी। त्योहार भाव का भूखा है, निभाना चाहिए बरक्स। साल में एक बार आता मिटाने रिश्तों की खटास। लेपन पोतन से निर्मल कर रखे साफ घर द्वार। भाव पूर्ण मित मरहा साद अर्पित करे वे भार। महिलाएं लड़कियां स्नान करेंगी उस दिन। कर हल्दिया वाले का लेपन मेरे और नगल के लिए बांधेंगे। लेकर राखी बंधन धान खेत में दूध डाल कर जलाएंगी बत्ती। और प्रार्थना करे धरती माता इस मौसम में हो फलवती। रसोई के लिए खरीदना मिट्टी के नए बर्तन। पहनने के लिए नए नए वस्त्र। गाय गोरू को खिलाने के बाद उनकी गर्दन पर लगाना नए धागों का बंधन। नए चावल तल कर कूट कर गुड़ मिला कर बनाना ढेला। पूरा करना रसोई का काम सूरज ढलने की पूर्व वेला। चढ़ाना प्रसाद मुझे लेकर करी पत्तों का दोना। नुआ खामा समलेई कह कर मेरा तुम प्रतीक चिन्ह बनाना। कुरेई पत्तों के खाली दोने में प्रसाद चढ़ाना मुझे प्रतीक बनाना। नुआ खामा समलेई कहकर। परिवार रिश्तेदार जहाँ भी हो सभी पहुँचेंगे घर उस दिन। टूटे मन जुड़ जाएंगे जब करेंगे सामूहिक भोजन। मेरा प्रसाद खाओगे उस दिन जब तक नहीं भर जाता पेट। नुआ खाई त्योहार पर जितना खाए फिर भी दुखेगा नहीं पेट। नुआ खाई भेंट पर करेंगे जुहार बड़ों के छू कर पाद। अनुजों के गाल चूम देंगे
धर्म सभी अपने भाई बहन। मनुष्य समाज में नुआखाई है त्योहार बड़ा महान। जगत माता समले मैं सबको बिठा कर कोल। नुआखाई भेंट पर तुम हंसोगे तो मैं भी हंसूंगी मुंह खोल। जीव के जन्मदिन से होती है अन्न पूजा। चढ़ाएंगे कटे धान का उपहार, सूझेंगे उन दिनों अच्छे विचार। त्योहार कराता मेल मिलाप, शत्रु भी हो जाता भाई। जगत में नहीं ऐसा त्योहार जैसा उत्कर्ष है नुआखाई। गूंज उठा दुलदुली बाजा, बजने लगे भरनी के स्वर। माँ समले आगे पीछे बलराम, बरस रही जलधार। गम गमलान गर्भगृह भीतर चढ़ रहा धूप गुगुल। सिंदूर का जल देहना माल और लाल मंदार फूल। जला 7 बत्ती वाला दीपक, डाले श्वेत तंदुल पुंज। करबद्ध करने लगा प्रार्थना, अपनी खुली आंखें मूंज। संभाल संभाल माँ समले, मंडरा रहा विपद। मुझे जाना होगा संबलपुर से, छोड़ अपना दर्प। महाकाल रूप में आ रहा असुर काला पहाड़। उसके साथ मैं नहीं पाऊंगा जूझ, तोड़ देगा मेरे हाड़। बंगाल से वो लाया है छंटा हुआ सैन्य बल, जिससे ओडिशा के सारे राजा हो रहे अति विकल। पूरी मंदिर के 3 महाप्रभुओं को कर दिया जलाकर खार। जान बचाकर पंडे पंडे यारी भागे इस पार उस पार। गजपति राजा मुकुंद देव का सिर काट उतारा मौत की घाट। हिंदू मंदिरों को किया नष्ट, देवताओं को गाड़ा गहरी माट। अब आई तुम्हारी बारी, मान रख दो तुम अपनी पताका। कराल काल रूप धारण कर दो सिर विच्छेद उसका। तंबू डेरा बनाया पलटन ने शंकर तालाब के पास। सुबह सुबह संबलपुर में बोले गधावा वो बदमाश। बलराम के कहने से पहले बड़ुआ ने भरी चित्कारी। उसके शरीर में प्रवेश कर गई माँ समेलाई माहेश्वरी। दांत भींच गुस्सा चबा करने लगा दन दन खर खर। बोला हे राजा, क्या आपको लगता काला पहाड़ लौटेगा जीवित अपने घर? कौन बलवान मुझे नहीं जानना, आने दो वो पल। 6 बहनों को साथ लेकर खेलूंगी खूनी खेल। वो क्या सोचता है दुर्बल मुझे, अरे मैं हूँ रामचंडी। पानी लाने का ढोंग कर चुपके से मारूंगी वो शिखंडी। पूर्व दिशा पार होते ही अहंकार उसका जाएगा टूट। त्रिशूल से उसे छेदूंगी मैं, प्राण जाएगा तुरंत छूट। भरते भरते पापों के घड़े का बढ़ गया इतना भार। मेरे जबड़ों में आते ही वो हो जाएगा चूरमार। वो यहाँ क्यों आ रहा है, मैं जाऊंगी उसके पास। सवेरे देखना उठकर तुम काला पहाड़ की लाश। बजने लगे शंख घंटी बाजा, बरुआ गया गिर। सब लौट गए अपने घर, बंद हो गया मंदिर। चाऊ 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 सुनाई देने लगे शब्द। सर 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 सर, दाऊ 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 दहकने लगी आग। भर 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 छाए छाए ढाए, गरजती रात सुनसान गाँव की खो। साए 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 दक्षिणी हवा उड़ा रही झीनी धूल। डब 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 बज
बजने लगे डमरू की नी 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 घंटी। घल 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 बजता कमर बंद छुनक छुनक कंठी। मेरे लिए रुको आओ चलो चले आवाज आ रही थी जो छमक छमक बजते नूपुर झन झन चूड़ी हार। शंकर तालाब के पास डाला डेरा बंगाल का सैन्य बल। एक एक कर 3 कोर तंबुओं में भरे थे सिपाहियों के दल। 7 धांगड़ियों ने किया प्रवेश, एक के बाद एक नव युवती झूमने लगे जोर जोर से। सैनिक जब देखी उनकी सौंदर्य शक्ति। किसी ने लिया दही दूध, किसी ने खाजा पीठा अपना, किसी ने ली ताजी मुड़ी तो किसी ने भूजा चना। किसी ने लिया सीताफल सेब तो किसी ने नारंगी। कमला केला लग रही थी वे सत्ती, 21-22 की मानो लैला। इधर उधर देख देख कर बुला रही थी तिरछे नयन। भुगतान बाद में कर देना, पहले तो खा लो भरमन। थी जितनी बंग की सेना सबको दिया खिलाए। ईशत मन से निर्धूम खाया जब तक वे न गए अघाए। खाने के तुरंत बाद हो गए ग्रस्त अतिसार। जो जहाँ थे वहीं रह गए, उसी जगह गए मर। शेष रहा खास आदमी हो गया सचेत। क्यों आई ये 7 धांगड़ी मेरे पास आधी रात। बिना कौड़ी के दे रही तरह तरह का भोजन। भीतर कुछ गुप्त रहस्य नहीं तो क्यों करेगा ऐसा अनजान। बाहर देखा जब सैन्य बल नहीं था कोई सजीव। धांगड़ियों ने कपट से उनको कर दिया निर्जीव। डर गया काला पहाड़, निश्चय किया जाने को दूर। पीछा किया 7 बहनों ने धर कर रूप भयंकर। घशन घाशन घंटी घुल घुला जीभ दीर्घ दीर्घतर। खुले बाल भयानक रूप कटार खपरा लेकर। किलकारी मार कर 7 ने काला पहाड़ को लिया घेर। कांप गया वो असुर, साष्टांग हो गिरा धरती पर। चंद्रहसिनी और मेटकानी खड़ी हो गई उसके दोनों पाद। सुरसरी और घंटेश्वरी ने तोड़कर कुचले दोनों हाथ। सिर पर खड़ी हो गई देवी पटना पाटनेश्वरी। पेड़ों पर खड़ी हो गई देवी भवानी मानिकेश्वरी। देवी महाकाली समलेई ने छाती में तेजी से घोंपा त्रिशूल। काला पहाड़ का खेल यहाँ खत्म हुआ बिल्कुल। जय नारायणी जय ठकरानी जय समलेश्वरी। युगे युगे जगत उद्धारे अवतार लेती माँ समलेश्वरी। दशहरे के 10 दिनों में धरती 10 रूप 10 मती। तारा महाकाली षोडशी मातंगी भैरवी धूमावती। ढाला बगला भुवनेश्वरी, 9वें दिन खांडिया मुंडी। फागुन में माँ महेश्वरी खातिया महुआ की गुंडी। जिसके मन आशा विश्वास उनकी सहायता करती हर सूरत। आस्तिकों के लिए देवी, नास्तिकों के लिए पत्थर की मूरत। श्री समले।